और भैया सबसे डिफ़िकल्ट काम तो यही होता है, गाड़ी का जो सामान है ना वो बाहर निकालना। जब गाड़ी आप सर्विस सेंटर भेजते हो ना, आई थिंक ये मेरे लिए सबसे डिफ़िकल्ट काम ही है। पुश बटन जब चालू करूँगा तभी ये आवाज़ आएगा, तो आप ध्यान से सुनिएगा प्लीज़। सुनाई दिया आपको वो थर्ड साउंड? व्हाट्सअप भाई का डैड लाइफ फैमिली, और वापस आज एक कार व्लॉग। और ये यार मैं ज़्यादा कार व्लॉग्स करता नहीं, मुझे शुरू करना है लेकिन टाइम नहीं मिल रहा है, मेरा खुद का काम संभाल रहा हूँ, प्लस ये वाला जो मेरा रिव्यूज़ करता हूँ बाइक्स के वो सारे पकड़ के। एनीवेज आज वापस मैं कर रहा हूँ एक कार व्लॉग, और इसमें वापस एक इशू मैं आपको दिखाऊंगा। अभी ये काफ़ी मतलब अलग सा ये इशू है, मुझे कभी मैंने ये वाला इशू फेस नहीं किया वैसे लाइफ में। तो यार कभी कभी होता है ना ऐसा कि कुछ नया हमें सीखने मिलता है, तो इसीलिए मैं भी आज कुछ नया सीखूंगा और मैं आप लोग को भी एक नया प्रॉब्लम बताऊंगा इस वाले जीप कंपास का। 2018 की मेरी गाड़ी है, अराउंड जुलाई 2018 की गाड़ी है, तो लगभग मोटा मोटा 5 साल होने आ गए यार। और अभी थोड़े थोड़े प्रॉब्लम्स आने लग गए हैं, तो जिससे मुझे थोड़ी सी घबराहट होने लगी है यार कि अभी क्या करें। और मेरी गाड़ी ज़्यादा चली भी नहीं है, देखिए 55,000 किलोमीटर चली है ज़्यादा से ज़्यादा, जैसे आप देख रहे हो। तो मैं गाड़ी निकालना भी नहीं चाहता क्योंकि यार 55 चली है, और गाड़ियाँ भी अभी इतनी एक्सपेंसिव हो गई है। मैंने 23 लाख को ली थी, अभी नहीं बोल के ये 26-27 लाख की होगी रहेगी, सेम जो ये मॉडल है लॉन्गिट्यूड ऑप्शनल वाला। तो राइट नाउ नॉट लुकिंग फॉर चेंजिंग दी व्हीकल। तो लेट्स विदाउट एनी अडू। और हम अभी जाएंगे अपने तुर्बे के शोरूम में। लास्ट टाइम मैंने जो लास्ट प्रॉब्लम हुआ था तभी आपको तुर्बे का जो शोरूम है वो दिखाया था, और वापस तुर्बे ही जाएंगे। थैंकफुली मुझे घोड़बंदर नहीं जाना पड़ रहा है, तो काफ़ी टाइम सेव होगा अपना। तो चलो दिखाता हूँ मैं अभी आपको प्रॉब्लम क्या फेस हो रहा है और क्या इसका सोल्यूशन है, ये भी हम देखेंगे इस वाले वीडियो में। तो सबसे पहले हम प्रॉब्लम एड्रेस करते हैं, ठीक है चलो। तो गाइज आई वॉन्ट यू टू लिसन टू द साउंड वेरी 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 माइन्यूटली। ज़रा आवाज़ सुनिए, आप अच्छे से सुनिए कैसा। जब मैं स्टार्टअप करता हूँ ना, पुश बटन जब चालू करूँगा तभी ये आवाज़ आएगा, तो आप ध्यान से सुनिएगा प्लीज़। सुनाई दिया आपको वो थर्ड साउंड? थड़म करके ऐसा चालू हुआ है गाड़ी। आई होप आप लोग को सुनाई दिया ये वाला आवाज़। तो ये से काफ़ी अनयूजुअल सा साउंड है। मेरे दो पॉसिबिलिटीज़ लग रहे हैं मुझे। एक तो माउंट का पॉसिबिलिटी लग रहा है, जो आगे माउंट होता है अपना इंजन जिसपे, तो शायद वो डैमेज हुआ है, या फिर अगर फ्यूल इंजेक्शन का अगर प्रॉब्लम हुआ ना तो यार काफ़ी मोटा खर्चा होगा। एंड आई डोंट थिंक द माउंट कम्स इन दी एक्सटेंडेड वारंटी। पार्ट 2 एक्सटेंडेड वारंटी है अपने पास 5 साल की, लेकिन उसमें आता नहीं है, वेयर एंड टेयर पार्ट है ऐसा मुझे बताया गया है। तो होपिंग फॉर द बेस्ट। कितना खर्चा होगा, क्या प्रॉब्लम है, कितना खर्चा होगा, फ्यूल इंजेक्शन का प्रॉब्लम है या फिर माउंट का प्रॉब्लम है, ये हम डायग्नोज करेंगे एट द सर्विस सेंटर। चलिए लेट्स गो देयर। और एक चीज़ जो मैंने नोटिस की ना, जो इनिशियल गियर्स है ना फर्स्ट और सेकंड गियर में, उसमें ना स्पेशली सेकंड गियर में गाड़ी काफ़ी झटका खाती है। मतलब अगर मैं एक्सीलेटर दूँ और एक्सीलेटर छोड़ दूँ ना बिना ब्रेक मारे, दैट इज़, तो गाड़ी थोड़ा सा झटका मारती है काइंड ऑफ। तो वो भी एक इशू है जो एक मैंने फेस किया। ये वाले जो नॉइज़ जो आ रहा है इंजन से या फिर इंजन के टुवर्ड्स द इंजन रादर, तो ये वाला भी एक फेस किया मैंने इशू, तो सोचा आपको बता दूं और शेयर कर दूं। चलिए फिर अभी आई थिंक 10 मिनट्स में पहुंच जाएंगे हम लोग तुर्बा। Few moments later. तो हमारे साथ अभी समद सर है और दीपक सर है, वो आना नहीं चाहते। जो हमारे टेक्निकल जो इंचार्ज है उन्होंने देख के बताया। तो बेसिकली अपने जो कार में ना 3 माउंट होते हैं। यहाँ पर जो ए माउंट होता है, अगर आप ठीक से देखोगे ना, यहाँ पर एक नीचे जो माउंट दिखाई दे रहा है, आई होप आप लोगों को दिखाई दे रहा है, वहाँ पर एक रबर बेस होता है बेसिकली। तो रबर बेस से क्या होता है कि जब इंजन आप चालू करते हो तो काफ़ी वाइब्रेशन होता है। तो वाइब्रेशन से वो वेल्डिंग करके नहीं रखते, क्योंकि वाइब्रेशन अब्जॉर्ब करने के लिए रबर दिया गया है वहाँ पर। तो आपका ये जो टर्मिनल है बैटरी टर्मिनल, इसके नीचे है बी माउंट। तो बी माउंट भी वही काम करता है, प्लस आपके जो ये इंजन है पूरा इसके नीचे होता है सी माउंट। तो ये ए, बी और सी माउंट से बेसिकली आपकी जो इंजन है वो पकड़ के रखती है ये वाले आगे बोनेट के अंदर। बेसिकली हम अभी जो माउंट्स है ये खोलेंगे और चेक करेंगे कि भाई कौन सा जो माउंट है
कौन सा जो माउंट है वो क्रैक हुआ है या फिर टूट गया है, उसकी वजह से ये वाइब्रेशन हो रहा है हमें। और जो दिक्कतें हम फेस करिए, जो मैंने आपको बताया, ये एग्जैक्टली किससे हो रहा है वो अभी हम देखेंगे। क्या बोलते हैं समद सर, बराबर ना? चलो सर, लास्ट टाइम भी हमें हेल्प किया था समद सर ने, अभी भी हेल्प कर रहे हैं। थैंक यू सो मच। समद सर ने मुझे थोड़ा सा करेक्ट किया है। समद सर बोलिए ना। एक्चुअली जो ए माउंट होता है हाँ। वो इंजन कंपार्टमेंट साइड होता है, जो इंजन को होल्ड करता है बेसिकली। ओके। बी माउंट जो है वो यहाँ पे गियर बॉक्स साइड होता है, जो अपना बैटरी का ये है। ओके। बैटरी के नीचे, बैटरी ट्रे के नीचे वो फिट रहता है। ओके। वो हमारे गियर बॉक्स को होल्ड करता है। ठीक है। और जो सेंटर माउंट होता है, पेंडुलम माउंट, वो Okay. सेंटर में होता है। अच्छा। सेंटर जो इंजन का जो सब में नीचे का जो बेस है बराबर। वो वहाँ पे जॉइंट होता है। ओके। वो सेंटर में ये करता है। इंजन अच्छा। थ्रू जो वाइब्रेशन जनरेट होता है बराबर। ये इनसाइड कैबिन आने से रोकता है। बेसिकली अच्छा। माउंट का काम वही होता है। ओके। तो जनरली अगर कोई माउंट क्रैक या कुछ ये हो जाता है, उसका हाँ। रबर कट हो जाता है, बराबर। तो इंजन का वाइब्रेशन ये हमको अंदर कैबिन में फील होने लगता है। बराबर। बेसिकली इसको रेक्टिफिकेशन के लिए जहाँ तक है माउंट रिप्लेसमेंट का ज़रूरत गिरेगा अभी, जो हमारे कार में प्रॉब्लम हमें डिटेक्ट हुआ है। एक बार वो ओपन करेंगे, पार्ट चेक करेंगे, मैं आपको बता दूंगा क्या है। परफेक्ट। थैंक यू। तो प्रॉब्लम अपना ये जो सी माउंट है, हम नीचे खड़े हैं, इनफैक्ट नीचे बैठ गया हूँ मैं गाड़ी के। तो ये जो है अपना सी माउंट है, तो इसको हम निकालेंगे यहाँ से। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे थोड़ा लाइट में, तो ये देखिए पूरा जो है क्रैक आपको रबर में जो दिखाई दे रहा है यहाँ पे, तो इसके वजह से पूरा जो है अपना वाइब्रेशन फील हो रहा है अंदर जो कैबिन है उसमें। तो अभी हम बी माउंट चेक करेंगे। तो ये अभी देखिए, ये ओरिजिनल सी माउंट है। इसके आप अगर रबर बिडिंग्स देखोगे तो परफेक्ट है, एकदम परफेक्ट है, कहीं पर भी इसमें क्रैक नहीं है। तो ये रिप्लेस होगा सी माउंट पहले, और उसके बाद हम चेक करेंगे बी माउंट। कार को नीचे लोअर किया जाता है, उसके बाद बैटरी निकालनी पड़ती है इन ऑर्डर टू चेक द बी माउंट। तो यहाँ पर वही प्रोसेस हो रहा है अब, और उसके बाद इंजन को थोड़ा सपोर्ट दिया जाता है नीचे से। तो अपना जो बी माउंट है, जो यहाँ पर गियर बॉक्स के ऊपर, जो गियर बॉक्स के नीचे सॉरी जो लगता है, यहाँ से निकाला हम लोग ने गियर बॉक्स के नीचे से, नीचे सपोर्ट देके। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्रैक आ गया। तो बेसिकली क्या हुआ कि सी माउंट का जो प्रेशर ज़्यादा पड़ा सी माउंट के ऊपर, और उसके वजह से क्या हुआ कि जो अपना बी माउंट है उसके ऊपर भी प्रेशर ज़्यादा पड़ गया और ये क्रैक आ गया। अगर थोड़ा टाइम और रुकते थे सी माउंट को लेके तो शायद ये पूरा ही टूट जाता था। ये आपका नया वाला बी माउंट है जो अभी रिप्लेस होगा और वहाँ पर गियर बॉक्स को सपोर्ट करेगा। तो गाइज आई एम बैक होम, और जैसे आप लोगों ने देखा हम लोग ने माउंट चेंज किए। बेसिकली बी माउंट और सी माउंट जो है ये दोनों माउंट चेंज किए, और अभी गाड़ी जो है टकाटक कंडीशन में हो गई है और काफ़ी बढ़िया हो गई है। बिल्कुल भी इशू नहीं हो रहा है जो वाला इशू हो रहा था मुझे। काफ़ी सारी चीज़ें मुझे आज सीखने मिली। स्पेशल थैंक्स टू समद सर, स्पेशल थैंक्स टू दीपक सर, टू ऑल द टेक्नीशियंस देयर, अशफाक, एंड yes, special thanks to Dias sir who's the manager there. काफ़ी सपोर्टिव टीम है एट दी तुर्बे शोरूम, जो जीप का शोरूम पड़ता है, आई एम सॉरी जो जीप का सर्विस सेंटर पड़ता है, वो काफ़ी सपोर्टिव है। सो आई एम श्योर योर क्वेरीज विल बी सॉल्व। तो अभी आती है मुद्दे की बात कि कितना खर्चा हुआ। तो अभी दिखाता हूँ मैं आप लोग को। तो ये देखिए, अगर आप देखोगे तो सारे एक्सपेंसेस यहाँ पर दिए गए हैं। टोटल पार्ट्स अमाउंटिंग टू 13,392 नेट पार्ट्स। टोटल पार्ट CGST IGST मिला के, प्लस लेबर पड़ा आपको 3687 का, नेट लेबर 3125, CGST उस पर भी लेबर वगैरह पकड़ के पूरा टोटल हुआ है 20,824। तो लगभग अराउंड 21,000 खर्चा हुआ। आई नो काफ़ी बड़ा खर्चा, इनफैक्ट मैं एक्सपेक्ट नहीं किया था ऐसा कुछ होगा, लेकिन यार प्रीमियम ब्रांड है तो खर्चा तो होना ही है। तो दैट्स वन थिंग यू शुड कंसिडर वाइल बाइंग अ प्रीमियम कार, की यार गाड़ी आज नहीं तो कल थोड़ा बहुत खर्चा देगी ही, चाहे वो उसके टायर्स ही नहीं हो। मैंने अभी जस्ट उसके चारों 10,000 किलोमीटर पहले मैंने टायर्स बदली की है, तो वहाँ पर भी अराउंड मुझे लगभग मोटा 45 to 50,000 रुपीज़ सिर्फ टायर्स का खर्चा हुआ। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि गाड़ी लेना बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसको मेंटेन करना और अच्छे से रखना वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट होता है, काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है रादर। एनी विच वेज, होप आप लोगों को अच्छा लगा ये वाला वीडियो। अच्छा लगा हो तो डू शेयर विद ऑल योर फ्रेंड्स, उनको भी
पता चलना चाहिए कि गाड़ी में ऐसा भी कुछ प्रॉब्लम होता है, जैसे मेरे लिए नया था। आई होप ऐसे आप भी शायद यूट्यूब पे आओगे और सर्च करोगे ऐसा वीडियोस, तो उनको भी ये वाला वीडियो शायद अच्छा लगे। तो गाइज़ ध्यान रखना आप अपना और मेरे अपने फैमिलीज़ का। टेक केयर फ्रॉम बाइकर लाइफ, सी यू, बाय बाय।